हेलो जी वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। एक उम्दा और बहुत ताकतवर अमल लेके आपकी खिदमत में आई हूँ। तो उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आप लोग की दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो सबसे पहले हमने इस अमल में करना है, ये अमल है महबूब को सीधे रास्ते पे लाने के लिए और महबूब के दिल में अपनी सच्ची मोहब्बत जगाने के लिए 100% गारंटी शुदा अमल है ये जो मैं आपको देने जा रही हूँ। तो ये अमल है, ये अमल बहुत ताकतवर है। तो इसको पहले आपने इजाज़त लेनी है, फिर आपने इसको स्टार्ट करना है। 3 दिन का अमल है ये और इंतहाई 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 ताकतवर अमल है। इससे 100% आपका काम हुआ होगा और मेरे भी काम होते हैं इस अमल से। और कितने लोगों को मैंने ये अमल दिया है तो उनके काम 100% हुए। और इस अमल की कमेंट्स में भी सबके कमेंट्स जो आएंगे बिल्कुल वो पॉजिटिव आएंगे, बिल्कुल पॉजिटिव कमेंट्स आएंगे कि हमारा काम हो गया है बाजी। तो अगर आप लोग का काम हो जाए तो मुझे अपनी ख़ास दुआ में याद रखना है आपने। और अमल आप लोग को बताने जा रही हूँ तो दिमाग से बिल्कुल दिमाग लगा के ये अमल सुने। आपने क्या करना है, आपने एक चिराग ले लेना है। चिराग, अगर चिराग नहीं है तो मोमबत्ती भी आप ले सकते हैं। नमाज़ 5 टाइम की आपने पढ़नी है। 5 टाइम की नमाज़ में किसी भी नमाज़ के बाद आप ये अमल कर सकते हैं। तो आपने ले लेना है एक चिराग। चिराग लेने के बाद आपने ये अमल करना है। आपने ये पढ़ना है 101 मरतबा, 101 मरतबा पढ़ना है। लेकिन इसका तरीका जान लें। आपने सामने रखनी है जिससे आप प्यार करते हैं उसकी तस्वीर रखनी है, या फिर आप जिसको मनाना चाहते हैं उसकी तस्वीर आपने इसके पास रखनी है बिल्कुल। और एक चिराग यहाँ रखना है, ठीक है। यहाँ जला के एक चिराग रखना है, उसके नीचे ये रख के उसके बाद आपने एक तस्वीर रखनी है जिसको आप प्यार में मुब्तला करना चाहते हैं और उसको बुलाना चाहते हैं और पागल करना चाहते हैं। तो उसके बाद आपने उस तस्वीर के ऊपर नज़र रखते हुए ऐसे देखना है जैसे वो इंसान आपके सामने बैठा हुआ है। आपने ये पढ़ना है 101 मरतबा पढ़ के उस तस्वीर पे दम कर देना है। लेकिन तसव्वुर उसका रखना है दिल के अंदर जैसे वो आपके सामने बैठा हुआ है और आप उसके ऊपर दम कर रहे हैं। 101 मरतबा आपने पढ़ के उस पर दम कर देना है, लेकिन चिराग लाजमी जलाइएगा। 3 दिन आपने ये अमल करना है और इसका आपने सदका निकाल देना है हस्ब तौफीक, जो भी आपकी तौफीक है। और फिर उसके बाद आप मुझे 3 दिन के बाद आके बताइएगा कि आप लोगों को फ़ायदा हुआ कि नहीं हुआ। अच्छा, और 3 दिन के अंदर अंदर जिस इंसान के लिए आप ये अमल कर रहे हैं उससे बिल्कुल बातचीत नहीं करनी है, बंद कर देनी है बातचीत। 3 दिन के बाद आप उसका रिज़ल्ट ख़ुद मुझे बताएंगे इनबॉक्स में आके इंशाअल्लाह ताला। तो इजाज़त के लिए आप लोग मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब और वीडियो के कमेंट्स में लिख दें इंशाअल्लाह। तो मेरी तरफ से इस अमल की इजाज़त है, लेकिन ये सोच समझ के कीजिएगा। गलत मकसद के लिए ये अमल बिल्कुल नहीं करिएगा, क्योंकि ये उल्टा पड़ेगा, मेरी ज़िम्मेदारी नहीं होगी फिर। जायज़ मकसद है, मोहब्बत का अमल है या कुछ भी है, उस काम के लिए आप ये अमल कर सकते हैं। इसके अलावा और दूसरे मतलब तरीके के लिए इस अमल की इजाज़त मैं आप लोग को नहीं देती हूँ, क्योंकि बहुत इंतहाई ताकतवर अमल है। तो सोच समझ के करना है आपने। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।